पब्लिक। एक बात बताओ, रियल फ्रेंड, सच्चा दोस्त आज के जमाने में, मतलब अभी फिलहाल ये जो आपको जो ये कफिंग और ये जो खांसी होती है ना, ये हो गया है। मतलब इतना पक्का फ्रेंड हो गया ना कि जाने का नाम ही नहीं ले रहा। मतलब तुम होम्योपैथी, एलियोपैथी, कुछ भी, आयुर्वेदिक, कुछ भी ट्राई कर लो, ठीक है, कुछ भी, स्टीम ले लो, हल्दी खा लो, मतलब जो भी अपने जो भी घरेलू नुस्खे हैं सब आजमा लो, जाने का नाम ही नहीं ले रही। मतलब ऐसी क्या दोस्ती।